हेलो बच्चों, आज हम वाइल्ड एनिमल जंगली जानवरों के नाम विद फैक्ट सीखने वाले हैं। तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल विदाउट नोट्स को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो को पूरा देखें। स्टार्ट। टाइगर। ये है टाइगर। इन हिंदी हम इसे बाघ कहते हैं। बाघ की दाढ़ अत्यधिक तीव्र होती है। इसका शरीर पर भूरे और काले रंग की पट्टियां पाई जाती हैं। ये एशिया में पाए जाने वाला एक बेहद ही खूंखार जंगली जानवर है। नेक्स्ट, सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये है वॉल्फ बच्चों। वॉल्फ को हिंदी में हम भेड़िया कहते हैं। भेड़िया हमेशा झुंड में रहना पसंद करता है। यह एक जंगली जानवर है और यह मांसाहारी है और यह अपना शिकार भी झुंड में ही करता है। नेक्स्ट, प्लीज सब्सक्राइब। यह है मंकी। मंकी को हम हिंदी में बंदर कहते हैं और बंदर झुंड में रहने वाला एक शाकाहारी जानवर है जो पेड़ों की पत्तियां और फल खाकर अपना जीवन यापन करते हैं। इसकी गणना बुद्धिजीवी जानवरों में की जाती है। नेक्स्ट, ये है जिब्रा। जिब्रा को हिंदी में हम जबरा कहते हैं और यह सफ़ेद रंग का होता है। इसके शरीर पर काली पट्टियां पाई जाती हैं। यह जंगलों में झुंड में रहते हैं और यह एक शाकाहारी जानवर होता है। नेक्स्ट, सब्सक्राइब करना ना भूलें। यह है जिराफ। जिराफ को हम हिंदी में भी जिराफ ही कहते हैं। इसके शरीर पर भूरे रंग के स्पॉट्स पाए जाते हैं। इसके शरीर लंबी टांगे और लंबी गर्दन इसको अन्य जानवरों से अलग करती है। यह एक शाकाहारी जीव है। यह है लॉयन। लॉयन को हम हिंदी में शेर कहते हैं। यह भूरे रंग का होता है और यह अपने झुंड का राजा होता है। इसे जंगल का राजा भी कहा जाता है। यह बेहद खूंखार शिकारी भी होता है। नेक्स्ट, ये है हाइना। हाइना को हम हिंदी में लकड़बग्घा कहते हैं। लकड़बग्घा के शरीर पर स्पॉट और धारियां दोनों पाई जाती हैं। यह कुत्ते और बिल्ली दोनों से ही मिलता जुलता होता है, लेकिन इसका शरीर बिल्लियों से कुछ ज़्यादा मिलता है। नेक्स्ट, ये है चिंपैंजी। चिंपैंजी को हिंदी में भी हम चिंपैंजी ही कहते हैं। इसे मनुष्यों का पूर्वज कहा जाता है। यह सर्वाहारी होते हैं। ये फूल, फल, पत्ते और छोटे कीड़ों को खाते हैं। मुख्यतः इन्हें फल बहुत पसंद है। नेक्स्ट, एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हम हाथी कहते हैं। हाथी एक शाकाहारी विशालकाय जीव होता है। यह पेड़ों की पत्तियां, फल और घास इत्यादि का सेवन करता है। इसे भी झुंड में रहना पसंद है। नेक्स्ट, ये है डियर। डियर, इसे हिंदी में हम हिरण कहते हैं। यह भी झुंड में रहना पसंद करते हैं। इनके झुंड का लीडर हमेशा एक नर हिरण होता है। इनकी फुर्ती के कारण ये अपने आप को अन्य शाकाहारी जीवों से बचा पाते हैं। अगर आप ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे